नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे टस्क्यू DX सायरप के बारे में। अगर किसी व्यक्ति को बहुत दिनों से सूखी खांसी है, जा नहीं रही, बार बार आती है, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सूखी खांसी के लिए सबसे अच्छा माना जाता है। ये एथिकल ब्रांड है, ये 3 फॉर्मूले में आता है। ये आपको खांसी के लिए बहुत अच्छा रहेगा। अगर किसी व्यक्ति को बहुत दिन से खांसी है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़्यादातर डॉक्टर इसी को लिखते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।